ही इज़ शास्त्री एंड शी इज़ आकृति। इसका ट्रीटमेंट इधर चल रहा है, बहुत ही इम्प्रूवमेंट हुआ है। पहले इन्हेलर लेते थे ये, अभी इन्हेलर इसका बंद हो गया है। विदाउट इन्हेलर ये बहुत अच्छा है और इसका भी इम्प्रूवमेंट बहुत अच्छा हुआ है। आई एम वेरी हैप्पी नाउ। ओके, थैंक यू। अस्थमा ना हो नो, इसका? अस्थमा है, हाँ? बट अभी इस यहाँ का दवाई के चलते वो इन्हेलर छोड़ दिए हैं और उसका ये दवाई के चलते बहुत असर भी हुआ है। उसका कोई प्रॉब्लम अभी तक अराइज नहीं हुआ। हाँ, और ठंड में कैसा है अभी? घर में ठीक है। ठंड में भी ठीक है? हाँ हाँ हाँ, हाँ। इज ईटिंग वेरी नाइसली फूड नाउ? बहुत अच्छे से खा अच्छा। रहा है, सब कुछ ठीक है। अच्छा, विद हाउ मेनी डेज ही फील बेटर? एक महीने से इसका चल रहा है यहाँ पे हाँ। ट्रीटमेंट। उसके ट्रीटमेंट चलने के बाद से ठीक है सब। थैंक यू।